बेटा अब आपको आसान काम लगे हैं एक्स जे मान लो इस तरीके दे प्रोबेबिलिटी जो दो रिलेशन देते होने प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन दा ना देता है ता इथे बी लभण दे कहते हैं एदा नु फाइंड बी ठीक है एक चीज याद रखो जे नहीं भी लिखा ना इन्हां ने वैसे तो लिखा होगा जे नहीं भी लिखा ता ए चीज याद रखो बी एल डी इस इंटरवल दे वैसे ही हुंदी है मतलब पूरी बिचाले ठीक है क्योंकि यह कनेक्टेड है मीन मोड मीडियन है जिहड़ा ये आऊगा हजे मैं डिफाइन नहीं किया अदरवाइज ए इहदा कोई लेना देना नहीं है बी दा अदरवाइज ना तो इत्थे होगी 0 तो 1 ये आप ही क्लीयरली इत्थे आप मान लांगे बी है जिहड़ी ओह 0 तो 1 दे विच ओपन इंटरवल च लै लेनी तुसीं जाने के पूरा अंदर विचाले अच्छा हुण इत्थे आपां इहनूं कैलकुलेट करिए जे देखिए तां ये चीज नूं सोल्यूशन स्टार्ट हो गया इत्थों ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਇਦਾਂ ਐਕਸ ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਲੈਸ ਦੈਨ ਬੀ ਪਰ ਐਕਸ ਕਿਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਹੈ ਪੱਕਾ ਹੀ ਵੱਡੀ ਹੈ 0 ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਪਾਉਣੀ ਪਾ ਲਓ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ ਨਾ ਪਾਓ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ 0 ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਸਿੰਗਲ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ 0 ਹੁੰਦੀ ਆ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ ਸੋ ਇੱਥੇ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਪਾਉਣੀ ਪਾ ਲਓ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ ਨਾ ਪਾਓ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਐਕਸ ਬੀ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਆ ਜਾ ਕੇ ਚਲੀ ਆ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਚਲੋ ਜੀ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਤੱਕ ਕਿਉਂ ਜਾਊਗੀ 1 ਤੱਕ ਜਾਊਗੀ ठीक है सो ये चीज़ का ध्यान रखियो थोड़ी जी लिमिट्स का अच्छा तो इतने इन्होंने सॉल्व करो 0 तो बी ठीक है जी बी की है 1 तो छोटी ये मतलब की होगा 6x 1 माइनस एक्स डी एक्स फिर बी तो 1 फिर प्रॉबर्टी 6x अच्छा 1 तो बड़ी बी जो 1 तो बड़ी है एक नहीं 1 तो बड़ी तो हो ही नहीं सकती यानी कि बी मैं इतों ले लिया बी इतने एक पई होगी ये सारे फंक्शन की है वाला दूजे पासे की बन लूगा 1/2 माइनस 1/3 माइनस बी स्केयर बाय 2 माइनस बी क्यूब बाय 3 ये ताड़ा आ गया अच्छा हुण अगे देखो हुण इहनूं बी दी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करिए इहनूं सिंपलीफाई करन दे बाद ये बन जूगा 4b³ माइनस 6b² प्लस 1=0 देखो यार कई बार तां अपने कोले पॉलीनोमियल जिहड़ी बन गई थोड़ी जिही सौखी है सौखी क्यों आ क्योंकि इह ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਬੀ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸੌਖੀ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਜੇ ਇੱਥੇ ਬੀ ਦੀ ਪਾਵਰ 100 ਬਣ ਜਾਏ ਫਿਰ ਇਹ ਜੀ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਹੱਲ ਕਰੋਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਈ ਛੱਡੋਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪੀ ਇਜ਼ ਐਨੀ ਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਵਿਚ ਸੈਟੀਸਫਾਈਜ਼ ਦਿਸ ਬਸ ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਹਜੇ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਮੈਥਡ ਚ ਆਉਣੇ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਇੱਥੇ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਦਾ ਏਡੀ ਏਡੀ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ ਸੋ ਇਥੇ ਜਸਟ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਲਿਖ ਦੋਗੇ ਕਿ b ਇਜ਼ ਐਨੀ ਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਸੈਟੀਸਫਾਈਂਗ ਦਿਸ ਪੋਲੀਨੋਮੀਅਲ ਪਰ ਜਦੋਂ ਐਡਾ ਆ ਗਿਆ ਜੇ ਸੋਲਵ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਇੱਥੇ b ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਫੈਕਟਰ ਬਣਾਏ ਆ ਇਹਦੇ ਫੈਕਟਰ ਬਣਾਏ 2b - 1 2b ਸਕੁਅਰ - 2b - 1 = 0 ਇਹ ਫੈਕਟਰ ਬਣ ਗਏ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਤਾਂ b ਇਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਇਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਆ ਰਿਹਾ b ਕੀ ਆ ਜਾਊਗਾ 2b - 1 = 0 ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ b ਕੀ ਆ ਗਿਆ 1/2 ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ b ਲੱਭਣ ਤੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ b 0 ਤੋਂ 1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਕੇ ਇਹ ਇਸ ਇੰਟਰਵਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਆਉਣੀ ਹੈ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫੈਕਟਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫੈਕਟਰ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ 3b - 1 b - 3 ਦਾ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ b ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ 1/2 ਇਥੋਂ ਕੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ 3 ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ b ਹੈ 0 ਤੋਂ 1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹ ਇਹੀ ਆਉਗੀ ਧਿਆਨ ਰੱਖੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜੇ ਇੱਕ b ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਦੂਜੀ ਵੀ ਮਿਲੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹੋ ਜੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਦੂਜੀ ਵੀ 1/3 ਫਿਰ ਦੋਵੇਂ ਲਿਖ ਦਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ 2b ਸਕੁਅਰ - 2b - 1 = 0 ਇਹਦੇ ਫੈਕਟਰ ਲੱਭ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਓ b ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖ ਲਿਓ ਇਮੇਜਿਨਰੀ ਆਉਗੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ b ਸਕੁਅਰ - 4ac ਇਹ ਆਉਣਾ 네ਗੇਟਿਵ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਇਮੇਜਿਨਰੀ ਹੈ ਸੋ ਐਕਟਿਵ ਵੈਲਿਊ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੋ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਿੱਸਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ
ਰਾਜੇ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਇਹਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਸਮਝ ਲਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੱਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆ ਪਰ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਰਾਉਣ ਲੱਗਾ ਐਕਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰ ਆਫ ਗੇਜਨਸ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਡੱਬੇ ਕਿਸੇ ਸਟੋਰ 'ਚ ਠੀਕ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਐਟ ਅ ਸਟੋਰ ਔਨ ਅ ਸਮਰ ਡੇ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਦਿਨ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਡੱਬੇ ਆ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੇ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 100 ਡੱਬਾ ਦੈਨ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 100 ਹੋ ਜੂਗੀ ਜੇ ਐਕਸ ਇੱਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪੂਰੇ ਗਰਮ ਦਿਨ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਐਕਸ ਦੀ ਉਹ ਵੈਲਿਊ ਆ ਗਈ ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਐਫ ਐਕਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਇਹ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਡੱਬੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਗ੍ਰਾਫ ਇਹ ਜਿਹਾ ਬਣਦਾ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਇਸ ਦਿਨ ਤੇ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਡੱਬੇ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਇਸ ਦੇ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ 'ਚ ਇੰਨੇ ਇੰਨੇ ਡੱਬੇ ਚਾਹੀਦੇ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇਖੋ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਹੈ ਐਕਸ ਨੰਬਰ ਆਫ ਗੇਲਨਸ ਆਫ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਐਟ ਸਟੋਰ ਔਨ ਅ ਸਮਰ ਡੇ ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਡੱਬੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਸੁਬਹਾ ਤੋਂ 8 ਤੋਂ 8:30 ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਇਹ 12 ਤੋਂ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਐਕਸ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੱਸਦਾ ਆਪਾਂ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਗੇਲਨਸ ਆਫ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਹੌਟ ਵਾਸਟਰ ਮੰਨਦਾ ਸ਼ੁੱਡ ਦ ਸਟੋਰ ਹੈਵ ਸਟੋਰ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਗੇਲਨ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੇ ਹੋਣ ਸਟੋਰ ਇਨ ਹੈਂਡ ਮਤਲਬ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਸ ਮੂਮੈਂਟ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣ ਇਨ ਦ ਡੇ ਇਨ ਦੈਟ ਡੇ ਗਰਮ ਦਿਨ ਤੇ ਸੋ ਦੈਟ ਦ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਆਫ ਐਗਜ਼ਾਸਟਿੰਗ ਇਟਸ ਸਪਲਾਈ ਔਨ ਦੈਟ ਡੇ ਇਜ਼ 0.05 ਮਤਲਬ ਐਗਜ਼ਾਸਟਿੰਗ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਖਾਲੀ ਹੋਣ ਦੀ ਸਟੋਰ ਖਾਲੀ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ 0.05 ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਡੱਬੇ ਦੱਸੋ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਵੀ ਸਟੋਰ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏ ਦੇਖੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਹਰੇਕ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਕਿੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟੋਰ ਆ ਆਥਣ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਏ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵੇਸਟ ਨਾ ਹੋਵੇ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਘੱਟ ਡੱਬੇ ਹੋਣ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮੈਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਸਪਲਾਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਸਪਲਾਈ ਦੇਣੀ ਆ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਉਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਪੂਰੀ ਕਰਨੀ ਪਵੇ ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਇਹ ਚਾਹੂੰਗਾ ਵੀ ਜੇ 100 ਡੱਬੇ ਆ ਤਾਂ 100 ਕਸਟਮਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਣ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਟੋਰ ਮੇਰਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ 0.05 ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਸਟੋਰ ਖਾਲੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਮੈਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾਤੀ ਹੈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਮੈਂ ਮਿਟਾਉਣ ਲੱਗਾ ਰਾਜੇ ਅੱਜ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਮੈਂ ਨਾ ਲੈਕਚਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਛੋਟਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਦੋ ਕੁਐਸਚਨ ਹੀ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਆਪਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੈਕਚਰ ਛੋਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ 10 ਕੁ ਮਿੰਟ ਦਾ ਇੱਕ ਦਾ ਹੋਰ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਵਾ ਦੂੰਗਾ ਬਾਅਦ ਤੋਂ ਮੰਨ ਲਓ ਖਾਲੀ ਕਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਟੋਰ ਜਦੋਂ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਟੋਰੇਜ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਹੈ ਨਾ ਖਾਲੀ ਹੋਵੇ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਸਟੋਰੇਜ ਤੋਂ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇੱਕ ਕਸਟਮਰ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਕੇ ਮੁੜੂਗਾ ਉਹਨੂੰ ਡੱਬਾ ਮਿਲਣਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਅਤੇ ਸਟੋਰੇਜ ਇਹ ਇਕੁਅਲ ਆ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ ਵਧੀਆ ਪਰ ਖਾਲੀ ਹੋਣਾ ਮਤਲਬ ਸਨ ਮਤਲਬ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਕਰੈਕਟਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੇ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਟੋਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਾ ਵੀ ਸਰ ਇਕੁਅਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਖਤਮ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਚ ਨਾ ਇੱਕ ਜੱਬ ਆ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜ਼ੀਰੋ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਚੱਲੋ ਇਕੁਅਲ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਐਕਸ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਏ ਪਾਉਣਾ ਪ੍ਰੋਬੈਬਿਲਟੀ ਜ਼ੀਰੋ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ ਅਤੇ 0.5 ਤਾਂ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਜੇ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਆ ਉੰਨੀ ਸਟੋਰੇਜ ਆ ਹਾਂ ਖਾਲੀ ਹੋ ਜੂਗਾ ਸਟੋਰ ਪਰ ਕੀ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਸਟੋਰ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰਨ ਦਾ ਸਟੋਰ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਦੇ ਗਾਲਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ 2 ਡੱਬੇ ਲੈ ਆਇਆ ਸੀ ਗਾਹਕ 100 ਆ ਗਏ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਖਰੀਦਤਾ 98 ਕਸਟਮਰ ਖੜ੍ਹੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਆ ਸਟੋਰ ਖਾਲੀ ਪਿਆ ਪਰ ਸਟੋਰ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਪਿਆ ਨਾ ਆਪਾਂ ਸਟੋਰ ਖਾਲੀ ਨਾਲ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਆ ਗਾਲਾਂ ਪਈ ਜਾਂਦੀਆਂ ਪਈ ਜਾਣ ਨੂੰ ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਖਾਲੀ ਹੋਊਗਾ ਸਟੋਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਖਾਲੀ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇਹ ਪਾਉਂਗਾ
लैस दैन एक करोड़। अच्छा दूसरी गल रिक्वायरमेंट एक पर्टिकुलर डे दे रिक्वायरमेंट आ अपन रेंडम वेरिएबल उन्होंने लिखा हुआ की है रिक्वायरमेंट का रेंडम वेरिएबल उन्होंने उपर स्टेटमेंट लिखा लैट एक्स बी द नंबर ऑफ गेलन्स ऑफ आइसक्रीम दैट इज रिक्वायर्ड एट ए सर्टन स्टोर ऑन ए हॉट समर डे। यानी कि रिक्वायरमेंट की होगी एक्स। हम जो मैं उधर नंबर लिखूंगा मान लो मैं लिख लिया के की होया हो स्टोरेज प्रोबेबिलिटी पाती कितनी होनी चाहिए 0.05 आ क्वेश्चन के दी वैल्यू लपनी है गल खत्म। इन्नी की चीज समझ में बहुत टाइम लग जाता स्टूडेंट। सो वीडियो बैक करके देख लियो जो कोई प्रॉब्लम आई मैं इन वाली वर्डिंग इतने लिखने लगा लेट द स्टोर हैव के गैलन्स ऑफ आइसक्रीम इन स्टॉक। मान लो के गैलन आइसक्रीम हम एक बार सीधा ही यह लग जा आपे समझी जाएंगे तुम समझाने का काम खत्म हो गया चेक कर आपे समझ लो पता ही एक्स हम ये गल करो आप के लगना एक चीज याद रखियो के है जो वजह चीज लगना जीरो तो बजार के के हाँ ये चीज अंडरस्टूड है पक्की रखियो के है जो जीरो तो हजार के रहना वा। अच्छा ये मतलब के लैस दैन इक्वल टू एक्स है एक्स की तो छोटा हजार 0.05 एक्स की पता लग गया ना देखो के हजार तो छोटा आ गया के एक्स तो छोटा एक्स हजार तो छोटा के हजार तो छोटा आ गया ना बड़ा लेते की होगा पंगा पहला। सो के है जरा एक तो हजार तक गया इतने फंक्शन कि बहुत सोहना है फंक्शन लिखा हुआ तुम्हें भी ये लिख देना माइनस एक्स स्केयर ओवर 10^12 बहुत निका जाए सौखा जहाँ फंक्शन है इक्वल की है 0.05। सो हमने सॉल्व करना इधर इंटीग्रेशन सॉल्व करोगे सॉल्व करने के बाद जरा है के की वैल्यू तुम्हें कढ़ देनी है वो ता आंसर आजूगा जो मर्जी आ जाए। हम मैं इंटीग्रेशन करना थोड़ा जहा टाइम चाहिए मैं वीडियो रोकन लगा राजे मैं ये सॉल्व कर लिया इन्ना ईजी नहीं है एक चीज जिन्ना टाइम मैं उधर लाना सी इधर ही पूरा हो गया। मेरी गल सुनो के है जो इंटीग्रेशन करना होंगे बाद च लिमिट्स एक जगह हजार पा दौ एक जगह के पा दौ ताले कोले ये सौखी जी पॉलीनोमियल बन गई सिर्फ 4 डिग्री है नी जिन्ना मर्जी जोर ला लो इन सॉल्व नहीं कर सकते सीधी जी गल आ मैं भी नहीं कर सकिया मैं बहुत सोचा नहीं कर सकते। हुण तुसीं की लिखोगे आंसर वट इज़ द आंसर K is any number which satisfies one। खत्म। सब नूं पता कोई भी हल कर सकदा इहनूं कोई पॉलीनोमियल है कि की है। दूसरी चीज देखो के आ जिहड़ा इंटीग्रेशन मैं डायरेक्ट करके लिखिया हजार भरोंगे देखो कुछ ना कुछ आ जाऊगा ना 12x² समथिंग ये वो उहदे च हजार भर देना फिर लिमिट के भर देनी है दूजे पासे 0.05 पिया होया वो के जी रहेगा सारा कुछ तो उन्होंने सॉल्व करके ये आ गया हाँ के की वैल्यू मेरे को निकली नहीं तो के एनी नंबर सैटिस्फाइंग दिस पर जिते निकलती है वैल्यू कढ़नी होंगी है जिते नहीं निकलती आई करना आप वैल्यू निकल सकती है पर नमेरिकल मैथड्स की हेल्प ना निकल सकती है बहुत लंबा प्रोसीजर है उल्टा ये सवाल नहीं जिड्डा नमेरिकल मैथड च सवाल होंगे है समझे। सो उड़ा ये सवाल नहीं है ये क्वेश्चन जिहड़ा जिहड़ा फाइंड के आउंदा बाय यूजिंग नमेरिकल मैथड्स उस हिसाब ना 3-4 पेजा का क्वेश्चन बनता है खुद के दी वैल्यू फाइंड करना कर लागे तो सर गया उ जाओगे फिर ठीक है ना ही कोई मैथड तुम्हें मैं सिखाया है तो के दी वैल्यू नहीं कर सकते अल्टीमेटली सारा करके मैं ये कह रहा भी के नहीं फाइंड हो सकता पर मे भी जोड़ा नमेरिकल मैथड सॉल्विंग नमेरिकली आप कह सकते हैं कि के दी वैल्यू आप क्ढ़ी जा सकती सो आप उ ही लिख देंगे। एक क्वेश्चन होर करवा देना मैं जिमें ये कह रहे हैं मॉड कैलकुलेट करो क्योंकि थोड़ा भी थोड़ा जहाँ काम हो जाए मॉड कैलकुलेट करो राजे मीडियन है ना जो मीडियन की मतलब दसो फिर
मॉड, पहले मॉड देखो, मॉड हुंदा मैक्सिमा, मैक्सिमा मैक्सिमा मिनिमा याद है, स्टेशनरी पॉइंट लाते सी। देखो मैक्सिमम वैल्यू नहीं कह रहा मैं कह रहा मैक्सिमम, इदा का ग्राफ बन गया। मैक्सिमम वैल्यू कितने है, इतने इतों ड्रॉ करो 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 इतने आ गए, ए पॉइंट है जो मॉड है, यानी कि सी च जो एफ सी भरोंगे तो मैक्सिमम वैल्यू आऊगी, मतलब मॉड में जो फंक्शन भरते हैं मैक्सिमम वैल्यू आती है। ओबियसली ये एक बहुत फायदा होता, वो की है हम जो मॉड है ना ये अगल बगल जो भी मैं कोई इदा ड्रॉ करूँगा एरिया भी फिर मैक्सिमम आऊगा, आऊगा कि नहीं। सो यदा मतलब ये अगल बगल जो इंटरवल लाऊंगे छोटे छोटे वो प्रॉबर्टी मैक्सिमम होंगी है। तो आप जे कि पता लगता भी फलानी जगह पर फलाने पॉइंट प्रॉबर्टी मैक्सिमम आ, आप कि वरत सकते हैं, तुम देखो कि जगह तेन वरत्या जा सकता। मैं पहला बहुत कहानियां सुना हूँ प्रॉबर्टी रिलेटेड, बहुत बंदे अजे है जिन्होंने प्रॉबर्टी का गलत इस्तेमाल किया, बहुत पैसे कमाए, मिलियनर बन गए। तो फिर अमेरिका च एक कसीनो ची प्रॉबर्टी का ही सी चक्कर कोई, तो वह बंद ने इतना ही प्रॉबर्टी उन्होंने पता सगा भी इतने जुआ जुम्मन जितया जाता। सो उन्हें प्रॉबर्टी के रूल्स उत्ते अपलाई करवाते ज अपलाई किए, जदों वो जाता कैसीनो जित के आ जाता, जाता जित के आ जाता, उन्हें कैसीनो खाली करते। तो एक जगह ऐसी सी जो एक टाइम सॉरी ऐसा सी जो हरेक कैसीनो के गेट पर यह लिखा हों भी ये बंदा साढ़े वड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि उन्होंने पता से जे एंटर करके फिर बर्बाद कर दूगा। पर बाद प्रॉब्लम आई, सारे ने इकट्ठे हो गए, उन्होंने गल की भी तू इन्ने पैसे लै सू दस भी तू करता की है। फिर उन्हें प्रॉबर्टी के रूल्स दसे थे कुछ कि भाई मैं आह प्रॉबर्टी दिए फार्मूले वरत के इदा जित जाना पैसे। तो यह है जो मान लो मैंने मॉड पता लगता किसी फंक्शन का, सो मैं गैस कर सकता भी जिमें मान लो सी है डेढ़ बजे आ, मान लो डेढ़ बजे आ बसा आने की प्रॉबर्टी की गल की, जो मैं कहना डे एक बज के तीह मिनट मॉड आ, एक बज के तीह मिनट मॉड आ, ये मतलब तुम एक बज के पच्ची मिनट के उत्थे चले जाओ, चाहे एक बज के पैंती मिनट के उत्थे चले जाओ, बस मिलने की पूरा संभावना सब तो वध होगी। मॉड अपने आप से बहुत वधिया चीज़ है। सो जे एफ एक्स मैक्सिमम तुहानू कढ़ना आउंदा ही है, सिखाउण दी मैनू लोड़ नहीं, एफ एक्स ए दित्ता होया एक्स स्क्वेयर ए दी माइनस एक्स बाय टू जीरो एक्स इनफिनिटी अदरवाइज जीरो, मैक्सिमम के मेरे लोगे एक्स इज मॉड इफ एफ डैश एक्स इज जीरो एंड डबल डेरिवेटिव की होगी नेगेटिव, मैक्सिमम सिंगल डेरिवेटिव कर दो, सिंगल डेरिवेटिव जीरो कीता राजे मैं जीरो डेरिवेटिव करो, एक मिनट मैं लिखन लगा डबल डेरिवेटिव ए कर ले कैलकुलेटर, सिंगल डेरिवेटिव ए आ गया जीरो के बराबर रखा एक्स की वैल्यू कर लो की आओ, अच्छा मॉड आ जो राजे वो भी ये आऊगा जीरो तो इनफिनिटी के आऊगा, डोमेन चो बाहर नहीं निकलना तुम्हें याद रखियो, हम इतने एक्स की वैल्यू की आ सकती है आई थिंक एक्स वन माइनस एक्स बाय टू इक्वल टू जीरो रह जाएगा, क्योंकि यह तो नॉन जीरो है, इन इन तो भावें लिखता ही ना मैं है ना, एक्स की आऊगा जीरो या दो, सो जीरो का रिजेक्ट है क्योंकि जीरो है ही नहीं, सो एक्स की आ गया दो, एक वैल्यू आ गई लो जी। मॉड का सवाल ही पैदा नहीं होता, मैक्सिमम वैल्यू की जो मेरी गल सुनो, जे मैं तुम्हें कहना मॉड है जो पॉइंट है जो मैक्सिमम वैल्यू देता, जे मैं कहना इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू जीरो आ, ऑब्वियसली ये फंक्शन है जो जीरो ही तो ही खत्म हो जाता रूल। वैसे कई बुक वाले का चलो चेक करना कर भी दो, कई किताबों वाले चेक कर भी देंगे एक्स की वैल्यू जीरो करो एक्स की वैल्यू टू करो, क्योंकि एक ही आनी है ना, क्यों अगे च बैठा आऊगा वो ही इन्ना तो मैंने पता, रिजेक्ट ना करो रहने दो, कई किताबों ने नहीं कर एक्स जीरो करो एफ डबल डेरिवेटिव की आऊगा जीरो करोगे वन पॉजिटिव, चलो जीरो का मिनिमम बन गया कहना जुट गया, उस बाद एक्स टू करो कॉस आ जाऊगा नैगेटिव आऊगा ईदी माइनस टू आऊगा मेरा ये आ गया नेगेटिव, सो एक्स इक्वल टू टू की हो गया मैक्सिमम, तो यही मॉड हो गया।
क्वेश्चन तीन करवाते राजे, अज इन्ना की बहुत आ, कल नू देखते हैं बाकी।